दोस्तों आपके भी कैंट आर ओ के अंदर बीप साउंड आना शुरू हो गया है और आप सोच रहे हैं कि बीप साउंड क्यों आ रहा है और क्या प्रॉब्लम है, कैसे इसको रिजॉल्व कर सकते हैं, क्या क्या इसके अंदर ख़राब हो सकता है। ऐसे 3 से 4 5 पॉइंट हैं जो मैं आपको बताऊंगा, जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसके अंदर ये जेन्युइन प्रॉब्लम हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक सिंह है और आप देख रहे हैं सिटी आर ओ सिस्टम यूट्यूब चैनल। दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से आरओ से रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पे देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि ऐसे कौन कौन से पॉइंट है। तो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है हमारा नंबर 1 कि जब भी आपकी मशीन साल 1.5 साल हो जाते हैं तो इसके फिल्टरों के ऊपर लिखा होता है प्लीज फिल्टर चेंज मोस्ट बी रिप्लेस्ड आफ्टर 12 मंथ्स। दोस्तों ठीक है, पहला पॉइंट हो सकता है कि आपके फिल्टर रिप्लेस होने वाले होंगे। तो बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरे नंबर पॉइंट की। तो अगर दोस्तों एसएमपीएस की जो सप्लाई है अडेप्टर की पावर की, अगर उसके अंदर भी पावर की सप्लाई कम आ रही है तो तब भी ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है बीप साउंड की। तो बात कर लेते हैं दोस्तों तीसरे पॉइंट की। तो तीसरा पॉइंट ऐसा क्या हो सकता है दोस्तों, अगर जैसे मान लो सोनोलाइट वॉल्व है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है तब भी ये बीप साउंड आ जाता है। बात कर लेते हैं दोस्तों चौथे पॉइंट की। तो यहाँ पे अगर कोई मदरबोर्ड जो है, जिसे ब्लास्ट बोलते हैं, चोक बोलते हैं, अगर दोस्तों इसके अंदर भी कोई फॉल्ट हो जाता है तब भी ये बीप साउंड करने लग जाता है। दोस्तों बात कर लेते हैं दोस्तों पांचवें पॉइंट की। तो दोस्तों सबसे मेजर पॉइंट आता है इसमें अल्ट्रावायलेट का। जो ये अल्ट्रावायलेट यूवी लैंप डली हुई है, जो आप स्टील का देख रहे हैं, इसके अंदर एक लैंप डलती है। वो लैंप भी जब फ्यूज होती है, जैसे एक बल्ब लगा होता है, अगर वो फ्यूज हो जाता है तो वैसे ही वो उसके अंदर फ्यूज हो जाएगा, तब भी ये बीप साउंड आ जाता है। तो दोस्तों बात करते हैं, मान लीजिए कि चलो ठीक है आपने फ़िल्टर भी बदल दिया, तो रीसेट कैसे करनी है मशीन। चलो यूवी लैंप चेंज कर दिया या मदरबोर्ड चेंज कर दिया या एसएमपीएस चेंज कर दिया, लेकिन ये बीप साउंड बंद आखिरकार कैसे होगा। तो क्या करें इसके लिए, किस तरीके से इस बीप साउंड को आप बंद कर सकते हैं, वो दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, तो सबसे पहले अगर आप फिल्टर भी नहीं चेंज करते तो बटन दबा के इसको रीसेट कर दो। किस तरीके से करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने यूवी लैंप को निकाल लेना है बाहर। यूवी लैंप को निकालने के बाद उसको देख लेना है कहीं वो फ्यूज तो नहीं है या बहुत ज़्यादा काली तो नहीं हो गई है। अगर दोस्तों काली हो गई है तो फिलिप्स की यूवी लैंप इसमें डालनी चाहिए, जेन्युइन होती है वो। उसको यूवी लैंप को डालने के बाद दोस्तों इसमें सेट कर देना अच्छे से, तार वार लगा के प्रॉपर तरीके से। जो तार जहाँ से निकालें उसको वहीं लगाएं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे जहाँ पे मैंने अंगूठा रखा हुआ है दोस्तों, यहाँ पे ना एक रीसेट करने का बटन होता है, वो आपको दिख जाएगा। उस मशीन को ऑफ करके तार लगाने के बाद उस बटन को ऑन करना, ऑन मतलब दबा के रखना है, फिर मशीन को ऑन कर देना। ऑन करने के बाद दोस्तों कुछ देर वेट करना है। जैसे ही बीप साउंड एक बारी बीप साउंड हो गया, जैसे बीप साउंड हो जाएगा उसको ऑफ कर देना। 2-3 बारी दोस्तों ऐसे करेंगे तो दोस्तों मशीन जो है स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन और अगर तब भी नहीं होता तो क्या करना है आपको दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों तब आपको क्या करना है, अगर यूवी लैंप के बाद भी आपकी मशीन रीसेट नहीं हो रही है तो रीसेट होते ही वो ग्रीन लाइट जल जाएगी। दोस्तों देख सकते हैं ये हो गई। अगर बार बार येलो जल जाती तो समझ लेना कि मशीन में आपके कुछ प्रॉब्लम है, मशीन रीसेट नहीं हुई है, तो कहीं ना कहीं फॉल्ट है, पीसीपी रीसेट नहीं हुई है। तो दोस्तों थोड़ी देर बाद आपको जैसे अगर रीसेट हो जाता है तब तो ये दोबारा ब्लिंक नहीं करेगी येलो कलर में। अगर ब्लिंक कर रही तो आपको क्या करना है दोस्तों, पानी भी देख लेना कि अगर कई बार रीसेट करते हैं तो पीछे से पानी बंद होता है एलपीएस का, तो पानी खुला होना चाहिए ताकि मशीन चले तो आपको पता चल जाए। तो दोस्तों आपको जब अगर उससे भी नहीं हुआ तो आपको एक बारी ब्लास्ट भी टेस्ट कर लेना चाहिए। अगर ब्लास्ट में के अंदर कोई भी प्रॉब्लम होगी तब भी ये दिक्कत आएगी, चाहे आप अल्ट्रावायलेट चेंज कर लो, चाहे उसकी यूवी ट्यूब चेंज कर लो, कुछ भी चेंज कर लो। तो मेन प्रॉब्लम होती है सर दोस्तों अल्ट्रावायलेट के अंदर। अल्ट्रावायलेट उसकी चेंज करो और बटन को प्रेस करके रखो, 2-3 बारी करेंगे तो चल पड़ेगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, पीसीपी की जो लाइट है मदरबोर्ड की वो ग्रीन है, और यूवी लैंप का जो चैम्बर है उसके ऊपर देखिए दोस्तों एक लाइट जल रही है हरी कलर की। तो इसका मतलब ये है कि हमारी मशीन जो है पूरी तरीके से रीसेट हो चुकी है। इस तरीके से दोस्तों आप भी रीसेट कर सकते हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है, आराम से हो जाता है। कोई सवाल रह गया हो तो प्लीज़ दोस्तों कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा, आपको पूरा गाइड करके बताऊंगा।